बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप तमाम देखने वालों को मुकम्मल सेहत और सलामती वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, आमीन। आज मैंने बनाई मीठी टिकिया और इसके लिए मैंने लिया है 2 कप मैदा और 1.5 कप के करीब चीनी ली है, पिसी हुई चीनी। सूजी जो मैंने ली है वो है 1/2 कप और इसके अलावा 2 टेबल स्पून तिल लिए हैं और 2 टेबल स्पून ही मैंने पिसा हुआ नारियल जो है वो लिया है। ये बाज़ार में मिल जाता है आम, तो 2 टेबल स्पून लिया है। इसके अलावा मैंने घी लिया है। घी जो लिया है वो मैंने तकरीबन 1/4 कप लिया है और घी को मेल्ट करके लेना है। जो वो बगैर मेल्ट किए हुए लेंगे तो आप उसकी क्वांटिटी ज़्यादा हो सकती है। तो घी को पहले पिघला लीजिए और उसको 1/4 कप जो है वो इसमें इस्तेमाल कीजिए। सारी चीज़ें आटे में अच्छी तरह से मिक्स करके पहले मिक्स कर लें। उसके बाद जो है हमने नीम गर्म दूध लेना है, तकरीबन 1 कप दूध ले लें। उस दूध से हमें इसका मीठी टिकिया का डो तैयार करना है। अच्छा, शुरू में सारा हमें दूध एक साथ नहीं डाल देना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है, क्योंकि इसका जो आटा होता है वो थोड़ा सख्त होता है। जब सख्त आटा बनेगा तभी हमारी जो ये मीठी टिकिया जो है वो अच्छी बनेंगी। ये टिकियाएँ बहुत फेमस हैं। रजब के महीने में तो ख़ास तौर से लोग अपने अपने घरों में बनाते हैं। तो ये तो मैं अक्सर बनाती रहती हूँ। तो अब इस बार बना रही थी तो मैंने सोचा कि आप लोगों को भी दिखा दूँ इसकी रेसिपी। ये देखें, ये अच्छी तरह से इसको बेल लें। अच्छा, जब डो तैयार किया था तो मैंने उसको आधे घंटे के लिए रेस्ट दिया था। उसके बाद फिर मैंने इसको बेल के, और ये देखें मैं कटर लेकर आई थी। वैसे तो वो सादी सी बनाई जाती हैं, लेकिन मैंने सोचा कुछ चेंजिंग कर लेनी चाहिए, तो मैंने इसको शेप में दे दिया और ये वाकई में बहुत अच्छी बनी थी। अच्छा, घी जो है ना वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा गर्म होगा और आप इसमें एकदम से टिकियाओं को डाल देंगे तो वो ऊपर से तो बिल्कुल कलर ब्राउन हो जाएगा, जैसे जल जाती हैं वैसे हो जाएगा, लेकिन अंदर से कच्ची रहेंगी। लिहाजा जो फ्लेम है आपको बहुत वो जो लो फ्लेम पे इसको पकाना है। और थोड़ा सा टाइम लगता है इसमें, क्योंकि ये मैंने मोटी बनाई हैं टिकियाँ। अगर मैं पतली बनाती तो वो बहुत ज़्यादा सख्त हो जाती। लिहाजा जो हम लोग को पसंद है वो थोड़ी मोटी साइज़ में पसंद है, तो इसलिए मैंने मोटी बनाई है। ये देखें, इसका कलर देखें किस कदर खूबसूरत कलर हो गया है। और मैं ज़रा ज़्यादा सेकती हूँ टिकियों को। बहुत से लोग जो हैं वो थोड़ा हल्का इससे लाइट कलर देते हैं। ये आपकी अपनी मर्ज़ी है कि आपको कोई सा भी कलर देना है, ज़्यादा डार्क करना है, लाइट करना है, तो आप उस पर, अगर आप लाइट कलर चाहते हैं तो आप इसको पहले निकाल लीजिए। लेकिन चूँकि मुझे थोड़ा सा डार्क कलर पसंद है तो सिकी भी ज़्यादा होनी चाहिए, तो इस वजह से मैंने उसको ज़्यादा सेका था। ये देखें, बाकी बची हुई टिकिया भी आप इसी में डाल दीजिए। फ्लेम का बहुत ज़्यादा आपको ख्याल रखना होगा कि अगर ज़रा सा भी हमारी चूल्हे की आंच जो है अगर वो तेज़ हो जाती है, घी ज़्यादा हीटअप हो जाता है, तो सारी टिक्कियाँ हमारी जल जाएंगी। और जो क्योंकि इसका साइज़ थोड़ा सा थिक है तो ये बीच में से तो कच्ची रह जाएंगी और ऊपर से आपको ऐसा लगेगा कि ये तैयार हो गई है। तो लिहाजा जो फ्लेम का आप है उसको बहुत ज़्यादा ध्यान में रखना है। ये देखिए जी, तैयार हो चुकी हैं हमारी मीठी टिक्कियाँ। इसको मैं सर्व करती हूँ। ये देखें किस कदर खूबसूरत लग रही हैं। चलें जी, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर करें, और मेरी वीडियो को जो है आप लाइक भी करें, शेयर भी करें, और चैनल मेरा ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि मैं इसी तरह से अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आपको दिखाती रहूँ, मैं बनाती रहूँ, आप लोग देखते रहें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में इंशाल्लाह ताला। अल्लाह हाफ़िज़।